जो चोर गाड़ी को चोरी करके ले जा रहा है, आज उस गाड़ी का पापड़े बनेगा। चलिए देखते हैं कौन सी गाड़ी है। लगता है ये वही गाड़ी है जो चोर चोरी करके ले जा रहा, लेकिन इसे देखने से पहले इसका इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो।